तो मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है? आई होप आप बढ़िया होंगे, बढ़िया भी होने चाहिए मेरी फैमिली। तो स्वागत है आपका क्रिएटिव अपना इंडिया चैनल में। तो मैं आया हूँ बेलिनी के शोरूम, जो आपको व्यू दिखा रहा हूँ सामने से। एक्चुअली ग्रेटर नोएडा की तरफ आया हूँ, जहाँ मेरा फ्रेंड के साथ आया हूँ मैं, जहाँ बेलिनी उसकी बाइक जो है सर्विस होने आई है। तो आपको मैं थोड़ी देर में व्यूज दिखाता हूँ, कुछ बाइकों के भी दर्शन कराता हूँ सुपर फास्ट। यहाँ तो वैसे ऑलरेडी खड़ी है, ये फ्रंट है यहाँ का एंट्री गेट। यहाँ पे भी कुछ बाइकें हैं सुपर फास्ट, ये भी बेलिनी कंपनी की है बाइक, सुपर फास्ट डबल सिलेंडर। क्या लग रही है यार। तो दोस्तों मुझे बाइक बहुत प्यारी लग रही है ये वाली, खासकर ऐसा लग रहा है जैसे RX 100 जो आती है यामाहा की, उससे मैच होती है। बाकी यहाँ मैक्सी स्कूटर भी है दोस्तों। वाह क्या यूनिक लग रही है बाइक। ये वाली भी बहुत बहुत ही गजब लग रही है बाइक, बहुत ही गजब। ये राइडर के हेलमेट सूट ये भी परचेस कर सकते हो आप यहाँ से बेलिनी के। अच्छा बना रखा है शोरूम इन्होंने। यहाँ सब कस्टमर आए हुए हैं ये वाली बाइक लेने। हाँ ये वाली 4,32,000 की है। ऑलरेडी उन्होंने ले ली है, प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको दिखा रहा था दोस्तों वीडियो। क्या मजा आ रहा है यहाँ पे, काश आप भी मेरे साथ होते। बाइकें देखो गाइस, ओए होए बहुत ही यूनिक। जितनी बाइकें खड़ी थी सुपर फास्ट सब दिखा दिए मैंने आपको। जैसी चाहो वैसी मिलेगी यहाँ पे। और कुछ लोग ऑर्डर भी कर जाते हैं। ओए होए लुक देखो दोस्तों, लुक देखो कितना प्यारा लग रहा है ग्रीन वाली का। भाई बहुत यूनिक, मजा आ गया। तो दोस्तों आपको मैंने सब सारी बाइकें दिखा दी है। अभी थोड़ी देर में हम यहाँ से निकलने वाले हैं, क्योंकि मेरा जो फ्रेंड है पिंकू, उसकी बाइक जो है सर्विस हो चुकी है। और आपको कैसा लगा ये बताना मुझे कमेंट में। मैं आई होप आपको ये वीडियो पसंद आनी चाहिए, और पसंद आनी भी चाहिए, पसंद आएगी। तो दोस्तों हम निकल चुके हैं सर्विस सेंटर से, और मैं आपको अब रोडों का व्यू दिखाता हूँ। देखो दोस्तों क्या व्यू। हमारी जो बुलेट है वो चल रही है, हमारी बेलिनी चल रही है 100 की स्पीड में कम से कम, और बहुत इंजॉय कर रहे हैं हम लोग, मजा भी आ रहा है। तो दोस्तों ये देखो हमारी बेलिनी सबसे आगे निकलते हुए। वैसे कुछ भी हो, बाहर का व्यू बहुत मजा आ रहा है। ये पुलिस वाले अंकल पीछे रह गए बहुत मजा आ रहा है राइड करते हुए। ये हमारी बेलिनी, कलर देखो लाजवाब। कोई नहीं, हम भी लाजवाब, और ये रोड भी लाजवाब। तो काफी मजा आ रहा है। और देखो ये दो गाड़ी के पीछे हम, ये मीटर है बाइक का। और ये आपको कुछ व्यू दिखाते हुए ग्रेटर नोएडा के। उस तेरी स्पीड स्पीड देखो दोस्तों, स्पीड 100 पार। हमसे रेस मत लगाओ भैया, हम रेस वैसे नहीं लगाते, लेकिन जब लगाते हैं तो फिर सब पीछे छूट जाएंगे। काफी एंजॉय कर रहे हैं हम लोग, और काफी मजा भी आ रहा है। और ये हम पूरा ब्लॉग बनाते हुए और एंजॉय करते हुए, काफी मजा आ रहा है।
और मजा आना भी चाहिए। काफी इंजॉय कर रहे हैं हम लोग। ओए होए क्या नजारे हैं, बहुत औसम। डर तो लग रहा है। फोन भाई रियलमी के फोन से शूट करा जा रहा है, थोड़ा बहुत दम तो है रियलमी के फोन में, क्लैरिटी जबरदस्त आ रही है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब तो इसने 100 130 कर दी मुझे लग रहा है। हाँ